एक बच्चा अपनी माँ के साथ खेल रहा होता है और वह बच्चा खाना खा रहा होता है। तभी वहां पर एक बच्चा चोर आ जाता है और उसके बच्चे को चुरा ले जाता है। तभी बच्चे की माँ उस चोर को बच्चा चुराते देख लेती है और वह उसके पीछे दौड़ती है, पर वह बच्चा चुरा के भाग जाता है और उसकी माँ सोचती है मेरा बच्चा चोर ले। तेया एक पुलिस वाला अपने बच्चे के साथ खेल रहा होता है। तभी वहां पर वह बच्चा चोर आ जाता है और उस बच्चे की माँ चोर को अपने बच्चे को चुराते देख लेती है और वह जोर से चिल्लाने लगती है और तभी वह पुलिस वाला उस बच्चा चोर को पकड़ लेता है। फिर उस चोर को जेल में बंद कर देता है और वह पुलिस वाला और उसकी बीवी बच्चा सब खुश हो जाते हैं।